This story is brought to you by tapeatale.com. लग जा गले के फिर ये हसी रात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले, जानती हूँ आप सब क्या कहना चाहते हैं। उस दिन वो भी बस यही कहना चाहता था, यही कि मैं एक बहुत बुरी सिंगर हूँ। वैसे तो वो कहता है कि हमारी रिलेशनशिप की सबसे खूबसूरत बात ऑनेस्टी है, पर थोड़ा समझदार है, उसे पता है कि कहाँ ऑनेस्ट होना जरूरी नहीं होता। इसीलिए बस कहने सुनने में वक्त जाया किए बिना उसने मुझे अपनी तरफ खींचा, एक इधर किस किया, एक इधर किस किया, एंड देन ही डिड नॉट लेट मी सिंग, इफ यू नो व्हाट आई मीन। यू नो, इस दिन के करीबन 5 दिन बाद हमारी इस फिल्मी लव स्टोरी को पूरा 1 साल होने वाला था। जानती मैं उसे करीबन 2.5 साल से थी, लेकिन जब पहली बार मिली थी ना, तभी पता चल चुका था कि ये इंसान हमारी जिंदगी का सबसे खूबसूरत हिस्सा होगा। बस इसीलिए उस वक्त पीछे हट गए। जब आप डेस्टिनी के नाम पर अपना बहुत कुछ खोकर आगे बढ़ते हो ना, तो आपको खोने से ज्यादा डर पाने में लगता है। और वो तो एक ख्वाब सा था, उसे बंद आंखों से देख सुबह भूल जाना ही ठीक है। पर कुछ लोगों से आप जितना दूर जाने की कोशिश करो, जिस डेस्टिनी से डर कर आप उनसे दूर भागते हो ना, वही डेस्टिनी आपको उनके फिर से करीब ले आती। उस दिन को 1 साल होने वाला था जब कसकर उसने मुझे गले लगाया था, लेकिन आंखों में आंसू लिए मैंने उससे कहा था कि सुन, तुझसे ना भाग भाग कर थक गई, अब और नहीं भागूंगी। You know, now as I look back, every time in that 1 year that I dated him, every time I saw him right where the escalator ended on the left hand side, second floor of Kailash Colony metro station in Delhi, my courage to love, my belief in the process of loving, my willingness to go out and beyond to live feeling loved every day, everything just kept on increasing. क्योंकि कई बार आप प्यार में पढ़ते हो और कई बार आप प्यार में बढ़ते हो। I was glowing and growing in love with this beautiful, beautiful person, and there was nothing in this world that could go possibly wrong in this. पर फिर भी उस दिन जब मैं उसके साथ थी ना, तो न जाने क्यों I kept singing लग जा गई। मैं उसे बार बार यही कह रही थी कि यार गाना मेरे जहन में ना बस सा गया, पर हमारी सिचुएशन को तो ये सूट भी नहीं करता। माना कि मेरी जिंदगी में सबसे खूबसूरत मुलाकात तुमसे हुई है, पर इस बात का भी कोई शक नहीं है कि तुम ही से होती है। As filmy as it could be, on the tunes of Lag Ja Gale, we promised a forever to each other. हमको मिली थी उस दिन वो घड़ियां नसीब से, जी भर के देखने की कोशिश की थी मैंने उसे करीब से, लेकिन जी भरा नहीं। पर मैंने अपने सबसे बुरे सपने में भी ये नहीं सोचा था कि फिर शायद मेरे नसीब में ये बात होगी नहीं, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात होगी नहीं। इस दिन के सिर्फ 1 दिन बाद मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं अपने हाथों से इस रिश्ते को तोड़ूंगी 1 दिन बाद। पर मैं तोड़ती भी किस रिश्ते को, वो रिश्ता तो ऑलरेडी मर चुका था, मुझे बस बाद में पता चला था। I was just numb. I had 10,000 thoughts in my brain, but I was still barely thinking anything. मेरी body shiver कर रही थी, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। Third day to the day we broke up, then I was back, and when there was no one right where the escalator ended on the left hand side of second floor Kailash Colony metro station, I fell down due to an anxiety attack. उस दिन मेरे दोस्तों ने मुझे जमीन से उठाया था। बनिका यू रोके करने के बाद भी involuntarily खुद के अंदर anxiety feel हो रही थी, और मेरे को समझ नहीं आ रहा था मुझे क्या हो रहा है। ना जमीन पे पांव रख पा रही थी, ना आसमान में पंख खोलने का सोच पा रही थी। पता है मैंने इस बारे में खुद से बात की नहीं थी अब तक, इसीलिए आस पास बैठे हर इंसान से बात करने की कोशिश कर रही थी। और पता है जवाब में सिर्फ यही बात मिलती थी कि बनका, दिस डज नॉट डिजर्व योर एनर्जी, गेट इट,
मैंने कहा डोंट थिंक अबाउट इट यार, मैं सोचना ही तो नहीं चाहती थी, पर मेरे लिए ना सोचना ना जीने के बराबर था। और जब मेरे सबसे करीबी लोगों ने मुझे यूं बिखरता हुआ देखा ना, तो उन्होंने मुझे याद दिलाया कि मैंने कहा तूने ना इससे बड़ी सिचुएशन में खुद को हैंडल किया। इट इज जस्ट अ फ्लिकर, यू कैन हैंडल योरसेल्फ। और उनकी कई बार 100% सही थी, इट वॉज जस्ट अ ब्रेकअप। I can handle myself. I've always handled myself. I can be better. I've always been better. I can just be normal. So I started repeating to myself. मैंने कहा कोई बड़ी बात नहीं है, मैंने कहा normal है, मैंने कहा एक इंसान के जान से कुछ होता नहीं है, मैंने कहा सिर्फ एक breakup है। I kept trying to be okay about it, but I just couldn't be. और जब कोशिश करने की एनर्जी और हिम्मत दोनों चली गई, तब मैंने सबसे पहली बार खुद से इस बारे में बात की और मुझे रियलाइज हुआ कि मुझे खुद को नहीं पता अबाउट द अमाउंट ऑफ पेन दैट आई एम फीलिंग ऑन द इनसाइड। मेबी इट वाज जस्ट अ ब्रेकअप, पर मैं टूटी चाहे एक छोटे से पत्थर से हूं या फिर एक पूरे पहाड़ से, अगर मैं टूटी हूं तो मैं टूटी हूं। एंड आई विल ग्रीव and I will grieve for what I have lost, and I will feel all I am feeling, even if the person does not deserve it, or even if it is not too fancy to cry over breakups, I will feel all I am feeling. वो इंसान मेरे लिए क्या था, उसने मुझे कैसे खुद से मिलाया था, मेरे कौन से हिस्से बिखरे हैं, मेरी जिंदगी से क्या चला गया है, मेरी हिम्मत कैसे टूटी है, मेरे डर कौन से वापस आया। वो सिर्फ मेरी बॉडी, मेरे दिल और मेरे दिमाग को पता है। अगर उस बॉडी में सिर्फ एक ब्रेकअप की वजह से एंग्जाइटी होती है, that does not make my anxiety unjustified. Forget it. यार इतनी छोटी बात पे anxiety हो रही है, भूल जा anxiety है. Forget it. Be positive. Move on with your life. नहीं यार, हमारे emotions रास्ते पर पड़े हुए पत्थर नहीं है जिन्हें हम जब चाहे उठा सकते हैं, जब चाहे फेंके, इस सोच में कि आगे चलकर वो पत्थर हमें फिर मिल जाएंगे। नहीं यार, हमारे emotions पत्थर नहीं है। It is very important for all of us to go through this pain, because then pain makes us who we are. This pain makes us happy and beautiful. तो मुझे पता है बहुत सारे लोगों ने आपसे हमेशा ये कहा होगा कि move past your pain, but today I will tell you do not move past your pain. Embrace your pain instead. Live your pain instead. अगर आपका एक दोस्त नाराज हुआ है और आपको उससे बहुत दिक्कत हुई, या फिर आपके फैमिली के कुछ कहने से आपको बहुत बुरा लगा हो, अगर आप चलते चलते गिर जाने पे आपको दर्द होता है, तो उस दर्द को महसूस करो। आप बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो इसीलिए आपको वो दर्द हो रहा है, तो उस दर्द को महसूस करो। लिव दैट पेन, लेट इट मेक यू हु यू आर एंड हु यू विल बी इन फ्यूचर, बिकॉज दैट विल मेक यू। 3 months and 16 days to the day that happened. Cut to today. आज मैं ना अपने लिए गाना गाना चाहती हूँ। बाहे गले में डाल के हम रो भी मेरी है, और खुद को गले लगाकर मैं बहुत जोर से रोना चाहती हूँ। आई जस्ट वॉन्ट टू क्राई बार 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 बार। थैंक यू।